देख सकते हो आप लोग। तो चलिए फटाफट से इस बॉक्स के अंदर क्या क्या है वो देख लेते हैं। ये मैं पहले से ही खोल के रखा था। ये देखिए क्या क्या मिलेगा इस मशीन के साथ। एक बॉक्स है, ये शैम्पू डिस्पेंसर है, फोम डिस्पेंसर नहीं। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। और आता है, हाँ, ये पाइप आता है, ये इनलेट पाइप है, ठीक है। और इसके साथ एक सॉकेट अभी आता है, सॉकेट, इसको भी साइड में रखता हूँ हम। और इसके साथ आता है एक पाइप, ये आउटलेट पाइप है, आप देख सकते हो, अच्छी क्वालिटी की है। और ये है इसका गान, इस मशीन का गान है ये। हाँ, और क्या है देखता हूँ। ये है मेन मशीन, यही है मेन मशीन, आप देख सकते हो। ये इसका ये इसका इलेक्ट्रिक का कॉइल है, ये इलेक्ट्रिक सॉकेट है, ये बहुत बढ़िया है, देख सकते हो कितना लंबा है ये। 3 मीटर तो हो ही जाएगा। और इसके साथ एक फिल्टर आता है, एक फिल्टर रहता है, ये देखिए अंदर फिल्टर है, ठीक है। और कुछ नहीं, ये एक यूज़र मैनुअल है, एक यूज़र मैनुअल है, आप पढ़ सकते हो, अंदर पढ़ लेना क्या क्या लिखा है। और कुछ नहीं, तो इस बॉक्स को मैं साइड में रखता हूँ। चलिए दिखाता हूँ आप लोगों को क्या मशीन को आप कैसे फिट कर सकते हो अपने आप। तो ये जो फिल्टर होता है, ये आपका इस सकट में घुसेगा, ये वाला ये इनलेट फिल्टर होता है, ये इस सकट में घुसेगा, ऐसे ऐसे करके ऐसे लगा लेना है, ज़्यादा मत कसिए नहीं तो ये टूट भी सकता है। हो गया ये। उसके बाद आता है ये इनलेट पाइप,
इसका जो सॉकेट होता है, ये वाला सॉकेट, ऐसे सॉकेट मिलेगा आपको बॉक्स में, और एक खोला मिलेगा। तो इसको लगाना कैसे है ये दिखाता हूँ आप लोगों को। ऐसे खोल लीजिए, नहीं, आप इसको थोड़ा टाइट कर दीजिए इसे। हो गया। आप इसको ऐसे पीछे की तरफ ले आना है, पीछे की तरफ, पीछे की तरफ ले आने के बाद आप यहाँ से ऐसे छोड़ देना है आपको। जब तक ये टक करके नहीं आवाज आती तब तक ये सही से फिट नहीं होगा। ऐसे टक करके आवाज आएगा, ऐसे देखिए आ गया, आ गया ना आवाज। इसको छोड़ देना है तो ये फिट हो गया। आप जो है अब है एक गान का जो सॉकेट है, कहाँ गया, हाँ, गान का जो सॉकेट है इसको यहाँ पर घुसाना है। हाँ, घुस गया। और इसको ऐसे सिर्फ थ्रेड कर देना है। हाँ, तो हो गया बस कंप्लीट, यही सेटअप हो गया। आप ये तो गान देख ही सकते हो आप। इसका इसका मुंह आप छोटा या बड़ा कर सकते हो अपनी अकॉर्डिंग, जो जितना पैसा चाहिए आपको, ठीक है। ऐसे ऐसे करके छोटा या बड़ा कर सकते हो घुमा के, जितना पैसा चाहिए आपको उतना, ठीक है। और यहाँ पर एक लॉक रहता है, ऐसे करके ऐसे लॉक कर दिया, एक कांस्टेंट मोड पर चलता रहेगा। और वापस से ऐसे वापस आ गया, ठीक है। और ये जो सोप डिस्पेंसर है, ये जो सोप डिस्पेंसर है ऐसे खोलिए, हाँ हो गया।
इसके अंदर लगाने के लिए, इसका अंदर लगाने के लिए ऐसे करना पड़ेगा। देखिए ऐसे का है। हाँ ये लग गया, सिर्फ दबा देना है थोड़ा सा तो लग जाएगा ये। और खोलने के वक्त थोड़ा टर्न कर देना, खोल जाएगा ये। खोल गया, खुल गया। ये मशीन बहुत अच्छा चलता है और ये इंडियन क्वालिटी है। इसका मोटर भी आप देख सकते हो, ये कॉपर का मोटर है, ठीक है। इसका बॉडी एल्युमिनियम का है और ये प्लास्टिक है और ये भी मेटल है, ठीक है। इस तरफ भी मेटल है और ये इसका मीटर है और मीटर में ऑयल ऑयल है मीटर का अंदर। और ये ऑन ऑफ का स्विच दिया गया है इसमें। और इसका ऊपर एक जेली का कवर दिया है जिससे कोई शॉट वगैरह नहीं लगता पानी से, ठीक है। फुल सेफ्टी के साथ आती है ये मशीन। और इस तरफ तो इसका पंखा है और ये तो इलेक्ट्रिक का तार है। ये कंटिन्यूस आपका 1 से 1.5 घंटा चलता है और इसका स्पीड भी बहुत अच्छा है। कल हम इसका स्पीड भी दिखाएंगे और मशीन कैसे चलता है ये भी दिखा देंगे। तो शुक्रिया दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।